सो फ्रेंड्स ये देखिए अपाची में नया चैन सेट डल रहा है। तो इसकी जो मैंने गरारी लगाई है अभी यहाँ पे, ये देखिए। अब मैं घुमाता हूँ इसको, तो ये देखिए नई गरारी जो है इतनी आवाज़ कर रही है, अगर आपको सुनाई दे रही हो। तो आवाज़ क्यों कर रही है मैं आपको बताता हूँ। ये जो गरारी है इसका जो अंदर बैरिंग होता है, ये देखिए कैसे हिल रही है ये। तो इसका जो बैरिंग है वो अंदर का कट गया है इसका। तो ये देखिए ये घूम भी कुछ एक्स्ट्रा रही है और आवाज़ भी कर रही है अजीब सी। तो इसका बैरिंग चेंज करेंगे तो ये ओके हो जाएगी।